बोले बोलो जालन बोलो ये 350 रुपये 400 रुपये 450 रुपये 500 रुपये चलिए बोलो केसर बोलो बोले केसर बोलो बोले केसर बोलो बोलो केसर बोलो बोलो 300 350 400 रुपये खाली 400 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये ये चांदा और पीरो इधर हाँ बढ़ बढ़िया माना के सामने देख हाँ हाँ बरीदा क्या से था ये सरा था तुम ना ये सरा जी है क्या लाने माँ बता तुम ना 1000 रुपये ये फोन लिख लिया रे ये क्या लाना माँ का वाया माँ क्या लाना निम नडीतंड्रे कोर ओ कोर करना बारा ये सर अदरದು ಓಯವಾ ನೀನು ಆಟಕ್ಕೆ ಬಂದು ಹತ್ತು ಐದು ಈ ಕಾಳೆ 900 ರೂಪಾಯಿ खाली 900 रुपये ಒಂದೇ 900 ರೂಪಾಯಿ खाली 900 रुपये केसर 900 रुपये खाली 900 रुपये 900 रुपये बोलो ये दो बोलो एक पर दो बोलो बोले बोलो बोलो 200 खाली 200 रुपये खाली 200 खाली 200 रुपये 250 रुपये खाली 250 रुपये खाली 250 खाली 250 रुपये खाली 250 तब्बो कर रहे हो तब्बो चलिए बोलो रुपये यहाँ दे 900 बड़ी किसी नाम से 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये की एक 100 रुपये खाली 100 रुपये 100 रुपये ये दो पर बोलो 300 350 बड़े में क्या बड़े 350 400 450 बड़े में 1300 रुपये 1300 चलिए 6 देखो 6 कम ले रहे बोले बोलो बोले बोलो 6 देखो ये दादा बा हाँ बोले बोलो ये 6 देखो क्या नाम है 400 500 600 700 700 800 800 रुपये खाली 800 कितनी बार 900 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये ज्यादा 1100 बोले 10 किलो हाँ चलो ड्रैगन वाले अशोक मिल लेता अशोक पैसे मिले हाँ चलो ड्रैगन वाले बोलो
ओ दादा एकीचे पडा 80 रुपये 85 रुपये 90 रुपये खाली 90 रुपये 95 रुपये खाली 95 रुपये खाली 95 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये लगा जी एक मंगी क्या 105 लगा जी बच्चे लगा 105 ऐसा करो 105 ढकता है क्या छाती ढक ढक के मम्मी 110 रुपये 30 रुपये खाली 30 रुपये खाली 30 रुपये किलो खाली 30 रुपये खाली 30 रुपये किलो खाली 30 रुपये बोलो 40 रुपये 40 रुपये 50 रुपये 55 रुपये खाली 55 खाली 55 रुपये खाली 55 खाली 55 रुपये खाली 55 रुपये मंगना नहीं तू 100 रुपये 105 110 115 बोलिए बोलो 12 किलो बोलो 60 रुपये 70 रुपये 80 रुपये 90 रुपये खाली 90 रुपये कुछ 400 रुपये 450 रुपये 500 रुपये 550 रुपये 600 रुपये 650 रुपये 700 रुपये खाली 700 रुपये चार खाली बोले 4 बोलो 300 400 खाली 400 ए रे अना ए खाली 400 ए पहलवान खाली 400 खाली 400 रुपये खाली 400 खाली 500 खाली 500 रुपये 500 खाली 500 खाली 500 खाली 500 रुपये खाली 500 550 600 रुपये 600 के 4 बोलो बोलो 600 रुपये 4 होना निम्गे बिक्री बोलो 300 350 400 बोले भी 400 450 500 550 600 के 4 कर खाली 250 जाना खाली 250 रुपये अदाब मुर्तूज 20 रुपये 120 रुपये चांद ये 15 किलो का एक है ये 15-17 किलो 30 रुपये 35 रुपये 40 रुपये 40 रुपये 50 रुपये 60 रुपये 65 रुपये 70 रुपये ले नीचे के ले 100 रुपये 105 110 115 120 125 125 गुलशन 125 गुलशन वो